तो आज की महफिल के लिए सबका शुक्रिया अदा करता हूँ जो सब लोग आए हुए हैं और जो अनमोल जी हैं, मैडम हैं और टीवीओ का ग्रुप अनसुन कहानियों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। और एक वर्ड में देख रहा था इधर, हर्फ ए दिलकश, तो इस पर कुछ अभी अभी बनाया आपके लिए अनमोल जी, आप एक स्पेशल पर्सन हैं। हर्फ ए दिलकश कुछ सजा तो दे, हर्फ ए दिलकश कुछ सजा तो दे, कुछ रहम तो कर। हर्फ ए दिलकश कुछ सजा तो दे, कुछ रहम तो कर। ये अनमोल किस किस पे एहसान करेगा, ये अनमोल किस किस पे एहसान करेगा, कुछ हिसाब तो कर। ठीक है, अब मैं अपनी इशारी शुरू करता हूँ। आज प्यार का माहौल बना हुआ है, मोहब्बत का बना हुआ है, तो उसी पे कुछ लिखा हुआ है, तो शुरुआत करता हूँ। पहली नज़र का करार ऐसा हुआ कि मदहोशी में उनके दीदार को आज भी तरसते हैं। अर्ज किया है, वो बलखाए हम लहराए, वो इतराए हम शर्माए, उनका ना जाने क्या हाल हुआ, पर हमारा दिल मानो बेहाल हुआ। एक नज़र ने उनका दीवाना बना दिया, साथ रहे ना रहे ज़िंदगी जीने का बहाना बना दिया। हमें क्या पता था कि क्या हो गया था, हमें क्या पता था क्या हो गया था, बस मन नहीं लग रहा और होश कहीं खो गया था। सोचा धीरे धीरे बात आगे बढ़ने लगेगी, कुछ ना ही सही पर कहानी तो अपनी भी बनने लगेगी। एक मुलाकात भी वो क्या हसीन रंग दिखाने वाली थी, बेचैनी इतनी बढ़ गई कि ये सोच की रात सताने लगी थी। मिला हमको भी वो जिसके सफ़र की कल्पना की नहीं, क्या खूब थी दास्तां इश्क की जिसका कभी कोई अंत नहीं। ये एक दो लाइन लिखी थी मैंने, टू लाइनर है। तन्हाई में जो ज़ख्म उम्र भर के लिए मिले उनका फ़लसफ़ा आज भी अपने दास्तां रोशन करने को बेकरार है। अर्ज़ है, यूं तो हर गुनाह तेरी रसवाई में हम सहन करते रहे, लम्हा चाहे कुछ भी हो हम हर ज़ख्म पीते रहे। बेजान पड़ी शिद्दत का हौसला अफजाई ना कर पाए, बिना किसी कफन के हम खुद की बाहों में उनका इंतज़ार करते रहे। अपनी वादियों में रह गुजरने वाले, तेरा ज़मीर जो गवारा दे वो कर। जब हकीकतें बयां करने का वक्त आएगा तो उस दिन तेरे किए हर कर्म का हिसाब हो जाएगा। बंदिशों में खोकर तुझसे खफा हो ना सका, दुनिया भर की भीड़ में तुझे खो ना सका। गुलजारे इश्क को फलक तक ले जाना चाहते थे, मौत भी ऐसी आई कि उसका दामन तक नसीब हो ना सका। अब एक ये छोटी सी पोइट्री है, इसका मैंने शीर्षक दिया कल्पना, मतलब सोच हमारी जिस तरह से रहती है, तो आप सुनिएगा, गौर फरमाइएगा। आहिस्ता आहिस्ता दिल चुरा लेने वाला कोई, अपनी दुनिया को मुझ पे मिटा देने वाला कोई, आए ना कभी उसके जीवन में कोई रुकावट, दूँ मैं उसका साथ हर पल, चाहे वो जो भी हो कोई। उसके ना होने का एहसास ऐसा होने लगा जैसे हर जर्रा जर्रा उसका होने लगा। वो मिल जो जाए किसी कश्ती में सवार ऐसा ख्याल मन में होने लगा। देखे बिना जो उनको रहा ना जाए, साथ उनके किसी और को देखा ना जाए। बर्दाश्त करने की हद इस कदर बढ़ गई, वो अभी मिले भी नहीं और हमसे यूँ जिया ना जाए। वादा है उनका इंतज़ार करेंगे, किसी और से ना कोई लगाव करेंगे। तकलीफ़ों का सामना चाहे कितना करना पड़े हमको, इश्क हुआ तो सिर्फ़ उनसे ही इजहार करेंगे। और अंत की मैं कुछ पंक्तियों पे अपना समय ज़्यादा ना लेते हुए ख़त्म करता हूँ। अपनी मायूसी में हम जाम पे जाम छलकाते रहे, वो बिन बादल बरसात थे ये सारी दुनिया को बताते रहे। खफा वो हमसे थे और दर्द हम सहते रहे, उनके खता होने की कीमत बहुत बड़ी थी, जो बर्दाश्त किया उसमें सिर्फ उनकी ही आरजू थी। बेवफाई का सिला बहुत अच्छे से मिला हमको, जब देना नहीं था साथ तो क्यों ऐसी उम्मीद जगाई थी।
दर्द में डूबे हुए का क्या वजूद होगा, तुझे क्या किसी से कभी एतबार होगा, जो होना चाहता था तेरा तू उसकी ना हो पाई, जो होना चाहता था तेरा तू उसकी ना हो पाई, फिर भी दुआ करते हैं उस खुदा से, तुझे भी एक दिन ऐसा ही इश्क होगा, तुझे भी एक दिन ऐसा ही इश्क होगा।